सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ बढ़िया होंगे और बढ़िया रहेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट होने से पहले इसको अंत तक जरूर देखिए और चलो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस, ये मैंने मंगाई थी getcatch.com से और इसके लोगो पे राइनो का निशान बनना है, देखो गाइस। और ये स्मॉल साइज की है और इसका लुक मुझे बहुत बढ़िया लगा था। और इसके टैग पे जॉन अब्राहम बनना है और इसकी रियल रेट थी 1299 और ये मुझको मिल गई थी 844 में। और गाइस, इसका लुक बहुत अच्छा है, देखो गाइस। और इसको पीछे से भी दिखा देंगे। और आपको ये कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताना और हम मिलेंगे अगली वीडियो में। और उसको लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज की वीडियो में इतना ही।